सर्दी दे विच जी मनपसंद दियां शादियां भी करांदा बाबा। वाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह खैरात अपनी बारगाह के अंदर कबूल मंजूर फरमा। या अल्लाह खैरात को दर्जा कबूलियत अता फरमा। थोड़े थोड़े पाओ चावल बस। ये छबाले ने अच्छा दोनों छबाले ने। अस्सलाम वालेकुम जी की हाल है सर। अल्लाह ताला तुहाडी अज़दवाजी जिंदगी नूं खूबसूरत बनावे। साडियां ढेर सारियां दुआवां जनाब। सुना देना जी दाने दाने ते लिखो है खावन वाले दा नाम जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी नाचीद इरशाद खान सिल्ला ते IKS ऑफिशियल ते जी अज मुड़ एक नवी निकोर ते दिलचस्प वीडियो दे नाल हाजिर जनाब जा रहे सी चोलिस्तान बहावलपुर दी तरफ ते रस्ते दे विच मरोट रोड बहावलपुर रोड ते एक रिक्शा वेख्या जी ते थोड़ा जिहा रश वेख्या ते जजमेंट कीती कि इत्थे कोई खैरात है या कोई मन्नत है ते मोटरसाइकिल का रुख पिछे नूं कर लिया जी। ये जी बाबे दी बगीची दी नाम तू एक अकीदतमंदा ने एक जगह मुंतखब की हुई जिथे ये सारे माले टंगे खले जी झंडे लगे हुए जी ते इत्थे लोग मुख्तलिफ मन्नतां मंगदे जी ते फिर जदों वो मुराद पूरी हो जाती है जी फिर आके जी वो जो कुछ मंगदे ने जी कि खीर वंडांगे या चावल वाली देगा या कट्टा बकरा हलाल करेंगे तो फिर वो अपना आके वादा पूरा कर दें। ये जोड़े दोस्त ने इन्हां दी सोलर प्लेटां चोरी हो गई सी जी ते जदों हुण समान वसूल हो गया जी ते ये अपनी मन्नत लाण वास्ते जी इस मज़ार ते पहुंचे हुए ने जी। मुख्तलिफ जनाब वीडियो मुकम्मल वाच कर सो ते हमेशा की तरह प्यार कर सो ते चलते हैं जी वीडियो की तरफ ते वीडियो बिल्कुल स्किप नहीं करनी ते एंड ते तुहानूं बरात नाल भी मिलाने जनाब।
ਮੰਨ ਗਏ ਯਾਰ ਅਸੀਂ ਤਾਂ सलामकुम जी, क्या हाल है जनाब? खैरियत है? दुल्ला भाई वो ने क्या है ने? ये छपाले ने। अच्छा दोनों सवाले ने। सलामकुम जी, क्या हाल है सर? अल्लाह ताला तुहाडी अज़दवाजी जिंदगी नूं खूबसूरत बनावे, साडियां ढेर सारियां दुआवां जनाब। आसिफ भाई आ जा। मैं तो आसिफ भाई स्पेशल गेस्ट है इन्हों दे। आ गए जनाब, आ गए। कल्ला ही ठीक है मैं बन गई ले। हाँ जी सर, आ लंगर मिल गया सानू। हाँ जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। उम्मीद है तमाम दोस्त खैरियत नाल हो। सुना देना जी, दाने दाने ते लिखो है खावन वाले का नाम जी। ਤੇ ਅਸੀਂ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀ ਚੋਲਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀ, ਤੇ ਰਸਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਇੱਕ ਦਰਬਾਰ ਹੈ ਬਹਾਵਲਪੁਰ ਰੋਡ, ਫੋਟਾਬਾਸ ਰੋਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜੀ। ਤੇ ਦਰਬਾਰ ਦਾ ਬਕਾਇਦਾ ਨਾਂ ਸ਼ਾ ਪੁੱਛਦੇ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਜੀ ਬਾਬੇ ਦੀ ਬਗੀਚੀ ਦੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਇੱਕ, ਅੱਛਾ ਜੀ, ਬਾਬੇ ਦੀ ਬਗੀਚੀ ਦੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਇੱਕ ਇੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਕੀਦਤਮੰਦਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਮਜ਼ਾਰ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਜੀ। ਤੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਮੰਨਤਾਂ ਮੁਰਾਦਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਤੇ ਲੋਕ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪਸੰਦ ਦੀਆਂ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਜੀ, ਤੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਜੀ। ਤੇ ਇਹ ਲੰਗਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ ਵੀ ਨਾਂ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਜਨਾਬ ਆਸਿਫ ਚੰਨੜ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਮੈਂ ਜੀ, ਤੇ ਬਕਾਇਦਾ ਖਾਣੇ ਆ ਜੀ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਅੱਲਾ ਤੇ ਖੈਰ ਸਲਾ ਜੀ। ਵੀਡੀਓ ਮੁਕੰਮਲ ਵਾਚ ਕਰਸੋ ਤੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਸੋ ਜੀ। IKS ऑफिशियल ਤੇ ਵਿਲੇਜ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜਨਾਬ। ਤੇ ਆਪਣਾ ਤੇ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰਾਂ ਦਾ ਲਾਜ਼ਮੀ ਖਿਆਲ ਰੱਖੋ।